Dear students, today we are going to start our third poem, that is Colors of Rainbow. Colors of Rainbow डोगरी ज़बान में लिखा गया एक मुख्तसर नावल या अफसाना जिसे हम कहते हैं। ये कहानी एक शादीशुदा जोड़े की कहानी है जिसमें इसका हस्बैंड एक क्लर्क होता है, तो वो ऐसी खुशियाँ अपनी फैमिली के लिए समेट कर नहीं लाता था because owing to his meager pay, जो काफ़ी कम कलील तनख्वाह पर गुजारा करते थे, तो अक्सर छोटे मोटे झगड़े और बहस मुबासे इन दोनों मियाँ बीवी के दरमियान होता था। आखिर में झगड़े प्यार भरे एक लुत्फ़ अंदोज़ ढंग से अंजाम पाते हैं। तो यहाँ हम स्टार्ट करेंगे इस स्टोरी को, पेज नंबर 92, कलर्स ऑफ रेनबो। The rain had just stopped, कि बारिश अभी थम ही हो गई। I was looking out of the window, मैं खिड़की से बाहर देख रहा था। Occasionally, a drop of water fell from the awning of the window. कभी कभार एक पानी का कतरा, बारिश के पानी का कतरा खिड़की के ऊपर से आता था, यानी जो खिड़की के बाहर छोटी सी छत थी या छोटा सा एक जिसे हम त्रिपाल भी कहते हैं, तो इससे वो नीचे टपक कर आ जाता था। The clouds had cleared, बादल छट गए, and the sun had also come out, और सूरज बाहर निकल आया। When the sun shines immediate after rainfall, जब दोबारा सूरज चमकने लगा बारिश के फ़ौरन बाद, it looks very pleasant, ये एक खूबसूरत नज़ारा लगता था, क्योंकि बारिश के बाद सब कुछ गर्द, सब कुछ गंदगी, चाहे वो हमारे इस स्पेस में होती है, वो सब कुछ साफ़ हो जाता है, गर्द व गुबार साफ़ हो जाता है। तो एक नई फ़िज़ा पैदा होती है कि बारिश ने सब चीज़ को धो लिया है, अब तो हर एक चीज़ हरा भरा नज़र आता है। I was watching the beauties of nature, मैं फितरत के खूबसूरती या मैं कुदरत की खूबसूरती को देख रहा था कि बारिश के बाद जब वापस सन अपने उरूज पर चमकता है तो कैसा खूबसूरत नज़ारा होता है। I was watching the beauties of nature, lost in thought. Just outside the window were some chilly plants. मैं जब कुदरत के
नज़ारों में मगन हो गया था, खो गया था, लॉस्ट इन थॉट। जस्ट आउटसाइड द विंडो, बाहर खिड़की के बाहर, वायर सम चिली प्लांट्स, जो मिर्च के कुछ पौधे थे, दे हैड ग्रून क्वाइट टॉल, जो कुछ लंबे थे, एंड वायर स्पोर्टिंग रेड चिलीज, और इन मिर्च के पौधों पर लाल किस्म के जो मिर्च थे वो लटक कर रहे थे। ड्रॉप्स ऑफ वाटर, जो पानी के कतरे थे, वायर ड्रिपिंग स्लाइड डाउन द प्लांट्स। तो इस मिर्च के पौधों से पानी के छोटे छोटे कतरे ज़मीन पर पड़ते थे। ऑल माई अटेंशंस वायर सेंटर्ड ऑन द रेनफॉल। तो मेरा जो सब कुछ अटेंशन था, मेरा जो सब कुछ ध्यान था, वो बिल्कुल उसी रेन ड्रॉप की तरफ मरकूज था। पानी के इन कतरों के मरकूज देखकर मैंने अ लाइट ब्रीज वॉज ब्लोइंग आउटसाइड, मैंने देखा कि एक छोटी सी एक लाइट ब्रीज, पेज नंबर 92, अ लाइट ब्रीज वॉज ब्लोइंग, ये हल्की सी हवा वो उठ रही थी बाहर। आई रैपड द बेड शीट अराउंड मी राइटली while sitting on the cot. I wrapped the bed sheet. जब मैं चारपाई पर बैठा था तो बाहर जो वो बाद उठ रही थी, बाहर जो हवा उठ रही थी, तो बिस्तर के उस शीट को मैंने उठाकर अपने जिस्म के इर्द गिर्द लपेट लिया। I wrapped the bed sheet around me tightly while sitting on the cot. Cot यहाँ हो गई चारपाई। The kids were at play. तो बच्चे खेल रहे थे। मैं चारपाई पर बैठा था तो अपने आप को वो जो बेड शीट था, बिस्तर का शीट जो था, तो उसको मैंने इर्द गिर्द लपेट लिया। तो बच्चे जो थे, द किड्स वायर एट प्ले, वो खेल रहे थे। गोइंग आउट एंड कमिंग इन, कभी वो बाहर जा रहे थे, कभी वो अंदर आ रहे थे। गोइंग आउट एंड कमिंग इन। दे वर मेकिंग अ लॉट ऑफ नॉइज, वो काफ़ी शोर कर रहे थे, वो काफ़ी शोर कर रहे थे। मेकिंग अ लॉट ऑफ नॉइज, बट आई वॉज मोर और लेस ऑब्वियस टू इट, लेकिन मैं उनकी तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहा था। द चिली प्लांट्स वर डांसिंग, मैं खो गया था जब चिली के प्लांट्स, जब मिर्च के पौधे नाच रहे थे हवा में, उस ब्रीज से। इन द ब्रीज एंड वाटर ड्रॉप्स वर फॉलिंग, जो पानी के कतरे थे वो गिर रहे थे। फ्रॉम देम, उन मिर्च के पौधों से। सम पैचेस ऑफ क्लाउड्स, जो बादल के टुकड़े, सम पैचेस ऑफ क्लाउड्स, बादल के टुकड़े, वर मूविंग, वो हरकत कर रहे थे, टू एंड फ्रो, इधर और उधर, इन द स्काई, आसमान में। समटाइम्स दे कवर्ड द सन, तो ये बादल के टुकड़े जो आसमान पर उधर उधर कर रहे थे, कभी वो सूरज के सामने आते थे तो पूरा लगता था कि रोशनी चली गई। एंड इट बिकेम क्लाउडी, और इससे पूरा हमारा आसमान जो दिख रहा था कि वो बिल्कुल बादल से ढका हुआ था। एंड समटाइम्स द सन कैम आउट, तो कभी ये बादल के टुकड़े जब छट जाते थे, जब थोड़ी सी हरकत करते थे, तो फिर सूरज की किरणें
زمین پر پڑتی تھی۔ تو اس کے ساتھ ہی آج ہم اس کلاس کو یہاں پر ہی ختم کر دیں گے۔ تھینک یو، گڈ آفٹر نون۔